Good morning, students. This is your moral science class, and today we are going to start new chapter, that is chapter 10. The name of the chapter is self-esteem. First of all, what is the meaning of self-esteem? Self-esteem refers to a person's belief on their own value and worth. And this self-esteem is very much important for a person because it heavily influences about his own choices and decisions. Hindi mein self-esteem ka matlab hota hai aatmasamman. And in this story we will come to know about a boy from China. He left his stepfather's house due to this self-esteem. Students, come to page number 52. Children, do you know what is self-respect? I hope all of you understood the meaning of self-respect. Self-respect is the respect for one's own self. Self-respect refers to the respect which a person has for his or her own self. It is a feeling of confidence and pride that one has in his or her own abilities and worth. It is a feeling which makes you believe that what you say or do is good and right. Right and good. It refers to the spirit of self-esteem whereby you are satisfied and happy with your own self and your own character. So self-respect is a respect for own self where you come to know that you are having feeling that you are confident, you are having pride, अपने आप पर गर्वित हो, you are having abilities, मतलब योग्यता है आप में, and you know your value. तुम्हें अपना वैल्यू पता है और जब ये सेल्फ रिस्पेक्ट अपने आप में रहता है देन यू बिलीव दैट यू आर वॉट एवर यू आर डूइंग करेक्टली यू आर गोइंग इन करेक्ट डायरेक्शन वॉट एवर यू आर डूइंग इज राइट एंड गुड एंड इट रेफर्स टू द स्पिरिट ऑफ सेल्फ स्टीम और जब हम लोग अपने आप को आत्मसम्मान रहता है हम लोग हम खुश रहते हैं तो उसी को कहते हैं सेल्फ स्टीम एंड वेन यू आर With self-esteem, you are self-esteem, then you are satisfied and happy with your decisions, you are happy with your character, happy with your work done. So, in this chapter, we are going to study about a small boy from China who are having self-respect due to which he left his stepfather's house. And this story, it is given that people of China are having self-respect. So, let's read what is the story. Now come to story part. Name of the story is Life of Fan Zhongyan. When Fan Zhongyan was a little boy, his father passed away. Fan was a little boy and when he was very small, his father passed away, means his father died. His mother remarried another man and his mother remarried. जब उसके पापा की डेथ हो गई तो उस फैन की मम्मी दूसरी शादी की दस फैन सरनेम वॉज चेंज टू जू सो फर्स्ट ही वॉज फैन जोंगयान नाउ ही बिकेम फैन जू हिज स्टेप फादर ऑलरेडी हैड थ्री सन्स सो ही वॉज नॉट वेरी अफेक्शनेट विथ फैन सो दैट स्टेप फादर इज ऑलरेडी हैविंग थ्री सन्स सो ही हैज नो अफेक्शन विथ दिस स्टेप सन दैट इज फैन However, that time Fan was too small to understand this thing and when this discrimination is going on from his stepfather, that time Fan was so small, so he was unable to understand this thing. Fan was an intelligent, hardworking and a frugal person. Frugal means a person who use anything according to the necessity. Maybe it is food, maybe it is anything, money, anything. So this boy was very intelligent, hardworking and frugal person means he is using anything according to the necessity. He is not wasting anything. But his stepbrothers were not. But his stepbrothers are not like him. They did not study hard and spend money uselessly. And his stepbrothers and brothers are not studying at all and they are wasting money. Fan often tried to stop them. So number of times Fan tried to
tell his brothers that don't do this, but they are not listening to him. In the beginning they just ignored him, but later they got irritated and began to say unpleasant words. So when they are doing wrong things, this fan used to stop them, and often used to, number of times, same time they are saying, this fan is asking his brother not to do this, so they become irritated and they used to say unpleasant things to fan. Matlab, फैंस की माँ ने दूसरी शादी की तो उसके पापा के पास पहले से 3 बेटे थे और इसलिए वो अपने बेटों को प्यार करते थे. उनके फैन के प्रति कोई लगाव नहीं था, वो इसे प्यार नहीं करते थे. लेकिन इस बात को फैन समझ नहीं पाता था क्योंकि उस समय फैन बहुत छोटा बच्चा था और फैन बहुत ही बुद्धिमान, मेहनती और कोई भी सामान को हिसाब से खर्च करने वाला बच्चा था. कोई चीज़ बर्बाद नहीं करता था. लेकिन उसके जो स्टेप ब्रदर थे, जो सौतेले भाई थे, उनमें ये बात नहीं थी. दे डिड नॉट स्टडी, वो लोग पढ़ते भी नहीं थे. एंड दे यूज टू वेस्ट मनी, वो लोग पैसे को बर्बाद करते थे. एंड ये फैन को ये अच्छा नहीं लगता था तो फैन उन्हें मना करता. ही ऑफन ट्राई टू स्टॉप देम, जो भी गलतियाँ वो करते थे ये फैन बार बार मना करता था, कोशिश करता था उनको रोकने का. तो शुरू में तो वो लोग कुछ नहीं बोलते थे, लेकिन बाद में वो लोग उसे अपशब्द बोलने लगे, खराब बातें फैन को बोलने लगे. वन डे द टोल्ड फैन, दिस इज द पर्सनल मैटर ऑफ द सू फैमिली, प्लीज डू नॉट इंटरफेयर, इट हैज नथिंग टू डू विद यू. एक दिन किसी कारण से बच्चों में बहस हुई तो फैन के स्टेप भाइयों ने कहा कि ये तुम्हारा मामला नहीं है, ये पर्सनल मामला है. किसका है? जू फैमिली का है. सो इनडायरेक्टली दे टोल्ड देम, टोल्ड फैन दैट यू आर नॉट बिलोंग टू जू फैमिली, प्लीज डू नॉट इंटरफेयर, तुम इस मामले में मत इंटरफेयर करो, इसमें मत घुसो. इट हैव नथिंग टू डू विथ यू, तुमको इससे कोई लेना देना नहीं है. मतलब यू हैव नो इंटर, दे डोंट वॉन्ट एनी इंटरफेरेंस फ्रॉम फैन इन जू फैमिली. Fan's stepfather kept himself aside and did not interfere in the matter. And when this incident is going on, Fan's stepfather was also present there. He didn't say anything and he ignored the matter. मतलब जब ऐसा बहस हो रहा था, जब फैन के भाई ऐसे उसे खराब शब्द बोल रहे थे कि तुम्हारा घर, मतलब तुम्हें मतलब नहीं है, ये हमारा मामला है, ये हमारे फैमिली का मामला है, तुम्हें से लेना देना नहीं है. उस समय फैन के स्टेप फादर वहीं बैठे हुए थे, वो इसमें कुछ भी नहीं बोले और अपने आप को वो वहाँ प्रेजेंट थे लेकिन कुछ भी नहीं बोले, किसी का साइड नहीं, कुछ बोले भी नहीं. ही जस्ट इग्नोर द मैटर, वो इग्नोर किए मैटर को. फैंस मदर लुक टू बी हेल्पलेस, और माँ जो थी वो बहुत हेल्पलेस दिखाई कि मैं क्या करूँ, आई एम हेल्पलेस, मैं कुछ नहीं कर सकती. फैन वॉज डीपली हर्ट विद दिस बाई दिस इंसिडेंट, और फैन को ये जो इंसिडेंट हुआ, उसके भाइयों ने उसे ऐसा बोला, उसे बहुत बुरा लगा, उसे बहुत चोट पहुंची. ही थॉट दैट देयर वॉज नो पॉइंट स्टेइंग देयर एनी मोर, और सोचा कि अब मुझे यहाँ रुकने से कोई मतलब ही नहीं है. इफ आई स्टेड देयर ही वुड हर्ट हिज सेल्फ रिस्पेक्ट. फैन डिसाइडेड कि मैं अब यहाँ नहीं रहूँगा, अगर मैं यहाँ रहूँगा तो अब मुझे यहाँ से कोई मतलब नहीं, जो मेरा मतलब यहाँ रहना, मेरा ना रहना कोई बराबर है, तो मुझे इस जगह से मतलब नहीं है, और मुझे यहाँ रहने का मतलब है अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को खो के रहना पड़ेगा. सो ही कलेक्टेड ऑल हिज बिलोंगिंग्स एंड लेफ्ट द हाउस. ही वेंट टू स्टडी एट विंग टियान क्यू इन नैनजिंग. सो फैन कलेक्टेड ऑल हिज बिलोंगिंग्स, अपना सारा सामान लिया और घर को छोड़ दिया. ही वेंट टू स्टडी एट यिंग त्यांग फू. यिंग त्यांग फू जगह था, वहाँ पर नैनजिंग में है कुछ जगह का नाम है, वहाँ जाके वो चला गया, वहाँ पढ़ने के लिए चला गया. नाउ ही बिकेम मोर, इवन मोर सीरियस टूवर्ड हिज स्टडी. नाउ ही इज मोर अबाउट, सीरियस अबाउट हिज स्टडी, वो ज़्यादा ध्यान से पढ़ाई करने लगा. He spent day and night studying assiduously. वो दिन और रात
बहुत मेहनत से पढ़ाई करने लगा किसी भी चिंता को छोड़ते हुए। He spent days without taking off his clothes and splashed cold water on his face when he felt sleepy. And he was so much deeply deep in he was so much indulged his studies that he didn't even change his clothes. वो अपने कपड़े भी नहीं बदलता था और जब उसे बहुत नींद आती थी तो अपने आंखों में पानी के छींटे डालता था। Since he refused any monetary help from his stepfather, he had to work on part-time basis. उसने अपने stepfather से किसी भी तरह का पैसे से मदद लेने से मना कर monetary means money help. So he refused to take any help from his stepfather and so for earning money he has to do part-time job. He started doing some work to earn some money. He ate simple meals of gruel rice every day. He used to eat boiled rice every day. Simple food he used to eat. The vegetables that he cooked were just boiled with some salt and ginger. And the vegetables he is eating is also boiled with some ginger and salt. So he started living the simple life. He is struggling with the life and he is deeply inserted in the his deep study. मतलब यहाँ पर पैन जो ऊपर चोट जो पहुंचा अपना घर छोड़ा और वो अपने नए जगह जहाँ पढ़ने गया वहाँ इतना पढ़ाई करने लगा कि उसे किसी चीज़ का ध्यान नहीं था, ना कपड़े बदलता था, ना अच्छा खाना खाता था, वो उबला हुआ चावल खाता था, वो सब्जियों में सिर्फ नमक और अदरक डाल के खाता, उबाल के खाता था, यानी कि उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर। One of the fan's best friends saw his situation. He wanted to help him. So one day he brought fan some delicious home cooked food, which fan accepted gratefully. So one of the close friend, or you can say best friend of fan, when he saw the situation, he brought food, delicious food for fan. उसका एक दोस्त था फैन का जो बेस्ट फ्रेंड था, जब देखा कि मेरा फैन फ्रेंड है इस तरह दिक्कत से है ना स्ट्रगल कर रहा है तो वो चाहता था उसकी मदद करना। ही वॉन्टेड टू हेल्प हिम सो वन डे ही ब्रॉट डिलीशियस फूड फ्रॉम होम फॉर फैन। वो घर से उसके लिए बहुत स्वादिष्ट भोजन लाया जिसको फैन बहुत खुशी से एक्सेप्ट किया, बहुत खुशी होके लिया। हाउएवर आफ्टर अ फ्यू डेज हिज फ्रेंड केम टू नो डैट फैन डिड नॉट ईट डैट फूड बट ही गेव दैट टू ईट समबडी एल्स। कुछ दिनों के बाद किसी तरह से उसके फ्रेंड को पता चला, आफ्टर फ्यू डेज उसके फ्रेंड को पता चला कि जो फूड उसने डिलीशियस फूड अपने फ्रेंड को ला के दिया था वो फैन नहीं खाया, वो और किसी को खाने को दे दिया। ही बिकेम एंग्री विद फैन तो उसके फ्रेंड को बहुत गुस्सा आया बिकॉज ही वॉन्टेड टू हेल्प हिम एंड फैन हैज नॉट ईटन हिज फूड। He went and asked fan about it. और जाके फैन से पूछा कि ऐसा तुमने क्यों किया, मैंने तुम्हारे लिए इतने प्रेम से भोजन लाया, डिलीशियस फूड ला और तुम खुद देखा है किसी और को दे दिए, क्यों तुम मेरे जो मैंने तुम्हें हेल्प किया, तुम्हें खाना दिया उसका तुम तिरस्कार क्यों किया। फैन रिप्लाइड लुक फ्रेंड आई रियली appreciated your help but my problem is that I am used to this simple hard life. तो अपने दोस्त को बोला कि सही बात है मैंने तुम्हारा लिया, तुम जो मुझे हेल्प किया उसे मैं बहुत भाव से लेता हूँ, लेकिन मेरे साथ एक दिक्कत ये है कि मैं इतना सिंपल लाइफ जीता हूँ कि मुझे उसकी आदत नहीं है। मुझे अच्छे खाने का मतलब वो इतना सिंपल खाना खाता है तो उसे डिलीशियस फूड की आदत नहीं है। If I would have eaten your delicious food, then most probably I would have forgotten my rice gruel. बोला कि अगर मैं तुम्हारे स्वादिष्ट खाना को खा लूँगा तो मुझे जो मैं gruel food खाता हूँ, rice gruel खाता हूँ, boil के वो चावल खाता हूँ, वो मैं भूल जाऊँगा तो मुझे मन करेगा कि मैं वैसा delicious food ही खाऊँ, तो मेरा मैं इनसे distract हो जाऊँगा। So my friend, it was good that you helped me, but you cannot help me every day. तो मेरे दोस्त तुम मुझे एक बार अच्छे खाने ला के हेल्प किया लेकिन तुम मुझे बार बार हेल्प नहीं कर सकते हो। फैन कंटिन्यूड दिस विद इन हिज लाइफ विच वॉज फुल ऑफ स्ट्रगल और आफ्टर दैट
फैन कंटिन्यू द प्रोसेस ऑफ लाइफ इन द सेम वे, वो इसी तरह से जीता रहा, विच वॉज फुल ऑफ स्ट्रगल, जो बहुत ही संघर्षपूर्ण लाइफ था, मतलब मेहनत बहुत करना, मतलब उबला हुआ खाना, बहुत पढ़ाई करना. हाउ एवर आफ्टर ही कम्प्लीटेड ही स्टडीज ही गॉट अ वेरी गुड जॉब. और इस तरह से दिक्कत से पढ़ने के बाद क्या हुआ, जब वो अपनी पढ़ाइयाँ पूरा कर लिया, पढ़ाई पूरी थी, आफ्टर डैट ही गॉट अ गुड जॉब, उसके बाद उसे बहुत अच्छी नौकरी लगी एंड लिव्ड हिज लाइफ कम्फर्टेबली. उसके बाद जब वो अपनी नौकरी करने लगा, अपने पैसे कमाने लगा, तो वो फिर अपना लाइफ कम्फर्टेबल, आराम, सुख सुविधा के साथ, अच्छे खाना कपड़ा भोजन के साथ जीने लगा. सो हियर वी कम टू द एंड ऑफ द स्टोरी. सो वॉट इज द मॉरल ऑफ द स्टोरी? Everyone should have self-respect. So each and every one should have self-respect. हमें आत्मसम्मान के साथ ही जीना चाहिए, चाहे थोड़ा ही मिले, क्यों ना हो, लेकिन आत्मसम्मान के साथ अपनी लाइफ को जीना चाहिए.